यदि आपको खांसी है या आपकी खांसी अधिक पुरानी है तो आपको त्रिकुटा का चूर्ण सुबह आधा चम्मच शहद के साथ और शाम को आधा चम्मच शहद के साथ लेना है। ऊपर से चाय के समान गर्म पानी आपको पी लेना है। त्रिकुटा चूर्ण आपको घर पे बनाना है। 200 ग्राम सौंठ जो सूखी हुई अदरक होती है और 100 ग्राम काली मिर्च, 100 ग्राम लेडी पीपली जो 2 से 3 इंच औसतन लंबी होती है, वही पीपली आपको लेनी है। तीनों को कूट लें और कूटने के बाद छान लें, आपका त्रिकुटा का चूर्ण तैयार है। इसको लेने की मात्रा तो मैंने आपको बताई दी है, आधा चम्मच या थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं। ध्यान रहे ये थोड़ा गर्म होता है, इसकी तासीर कुछ गर्म होती है, तो इसका भी विशेष ध्यान रखें मात्रा का।